आज मैंने एक रील में देखा। ये है सिर्फ 300 रुपए में आने वाला पावरफुल नेल गन। इससे आप लकड़ी के साथ लोहे में भी आसानी से कील ठोक सकते हैं। तो मैंने इसे खरीद लिया। आ! तो गाइस ये गन इस छोटी सी नेल को लगाने के बाद किसी भी सरफेस को फोड़ सकती है। तो चलो इसे टेस्ट करके देखते हैं। तो सबसे पहले मैंने इसे अपने लकड़ी के बैट में ट्राई किया, जिसमें तो इसने आर पार छेद कर दिया था। फिर इसे मैंने दीवार में ठोका। गाइस ये गन तो एक्चुअल में यूजफुल